गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, वीडियो की स्टार्टिंग हो रही है सुबह के 6 बजे से और आज है हमारी रुपाई। आप देख ही सकते हैं, ये दो खेत दिख रहे हैं जो आपको, इसमें आज हमारी रुपाई है। और हम बना रहे हैं यहाँ पे नाश्ता रुपाई करने वालों के लिए। सीमा बना रही है रोटी और मैं बना रही हूँ सब्जी, जो कि मैंने रखी है आग में। यहाँ देख ही सकते हैं आप। और सब्जी है आज हमारी, क्या कहते हैं, आलू चने और सोया बड़ी की। तो गाइस, हम फटाफट बनाते हैं नाश्ता वगैरह, उसके बाद जाएंगे हम खेत में। फाइनली गाइस, घर का काम करके हम आ गए हैं नीचे खेत में। बच्चों को भी खिला पिला दिया है और वो अपना खेलों पर लगे रहेंगे। और हम आ गए यहाँ नीचे खेत में। सास गए हैं ऊपर गाय को चारा वारा डालने के लिए, दूध निकालने के लिए। और हम फटाफट निकालते हैं यहाँ पे धान का बीज। देखिए इतनी उगाई तो हो गई है। ये है हमारे खेत और इसमें आज होगी रुपाई। इसमें अच्छे से पानी नहीं हुआ है ना नीचे खेत में, तब जाके रुके हुए हैं। तो गाइस, अभी हम निकालते हैं फटाफट इस धान के बीज को। जितना दिख रहा है पूरा निकालने, उसके बाद जाऊंगी मैं दिन का खाना बनाने के लिए घर। और यहाँ पे कितनी रुपाई लग गई करके आपको दिखाती हूँ। देखिए यहीं से पानी आता है ना नीचे को, झील बनी है ऊपर, वहाँ से पानी नीचे को आता है। और इतनी रुपाई यहाँ पे लग गई है, बाकी नीचे को सेरा बचा हुआ है। सो गाइस, आप ब्लॉग पे बने रहिए। फाइनली गाइस, मैं आ गई घर खाना बनाने के लिए। मैं अभी बना रही हूँ टपकी और ससुर जी के लिए मैंने यहाँ पे चाय बना दी है। और अब मैं फटाफट रखती हूँ सब्जी। रुपाई करने वाले रुपाई कर रहे हैं। एक खेत तो हमारा लग गया है और दूसरा खेत लग रहा है। अभी मम्मी लोग भी आए हुए हैं मायके से, 2-3 लोग, 3-4 लोग यहाँ के हैं। उतनों के लिए मैंने खाना बनाना है और मैं आ गई घर अभी खाना बनाने के लिए। और डुग्गू यहाँ पे देख रहा है टीवी। फ़ोन मैंने अभी लिया हुआ है। मैं वीडियो नहीं दिखा पाई आपको खेत में, क्योंकि क्या हुआ, मैंने डुग्गू को दिया था फ़ोन, वो बाद में इधर उधर चले जाएगा करके दिक्कत डर लगे रहती है। और वो अभी देख रहा है टीवी। और अभी मैं बना रही हूँ यहाँ पे खाना। देखती हूँ क्या क्या बनाऊँगी खाने में करके, आप वो दिखाते रहूँगी। सो गाइस, सब बने रहिए ब्लॉग पे। फाइनली मैंने यहाँ खाना बना के रेडी कर दिया है। यह है सलाद और इसमें बनाया नारियल की चटनी। और इस डिब्बे में बनाया मैंने रायता। दही कमी थी इसलिए कमी बनाया रायता। और इसमें बनाए हैं चावल। एक कढ़ाई में ये होगी दाल, दूसरी कढ़ाई में ये बनाएंगे दाल। और कम होगा करके मैंने फिर इसमें भी बना दिया है। और बाहर पे बनाई है मैंने बड़े कुकर में चावल। तो बाहर पे भी मैंने कुकर में चावल बना के रखा हुआ है, 5 लीटर के कुकर में, क्योंकि रुपाई वाले ज़्यादा है ना, 10-12 लोग। पता नहीं होगा नहीं होगा। पहले तो मैं इसी को खिलाऊंगी उनको। ये देखिए, और ससुर जी वहाँ पे बैठे, उन्होंने खाना खा लिया है, उनको मैंने खिला दिया। और इसमें भी मैंने बना के रखा है। सो गाइस, सब बने। तो गाइस, सभी लोग खाना खा के चले गए हैं नीचे खेत में। थोड़ा देर आराम किया, उसके बाद निकल गए थे। और यहाँ पे पानी लेट में हुआ ना, इसलिए वो थोड़ा बैठ गए थे। और मैं यहाँ पे बर्तन धो के बच्चों को सुला के चाय बना के उनके लिए निकल गई हूँ खेत में। और यहाँ इतनी रुपाई, नीचे को सेरा पूरा बचा हुआ है रुपाई करने के लिए। 2 खेत जो हमारे ऊपर थे वो लग गए हैं, एक खेत हमारा यहाँ नीचे है, ये भी लग जाएगा और आपको दिखाती हूँ। और यहाँ का रास्ता ऐसा है, आप देख ही सकते हैं। और जो मैं कह रही थी नहर ये है। यहाँ पे अभी इतना पानी आया हुआ है, देख ही सकते हैं आप। नहर बहुत बड़ी है ये, और फ़ोन में तो अभी छोटी छोटी लग रही है, काफ़ी बड़ी नहर है। और पानी यहीं से जाता है नीचे को, आपको दिखाते रहूँगी नीचे को क्या हो रहा है करके। और आज तो यहाँ 3-4 लोगों की और भी रोपाई है, देख ही सकते हैं आप। सब अपनी अपनी रोपाई कर रहे हैं यहाँ पे। फाइनली गाइस, मैं पहुँच गई नीचे खेत में। और ट्रैक्टर यहाँ काम करते करते पता नहीं क्या टूट गया है, वो काम देख रहे हैं, मतलब चेक कर रहे हैं क्या जो हो गया करके। और आप देख ही सकते हैं यहाँ पे मम्मी लोग बैठे हैं। और कितना सूखा पड़ा है अभी भी, देख ही सकते हैं इतना पानी हो गया। ये खेत हमारा, ये भी लग जाएगा। अब ये फटाफट पियेंगे चाय। तो गाइस, यहाँ पे ना ट्रैक्टर का जो हल लगाने वाला होता है वो टूट गया है। यहाँ पे बैठे हैं भाभी, यहाँ पे बैठी हैं मम्मी, और बगल में बैठे हमारे गांव के हमारे जो दीदी लगते हैं। और यहाँ पे ना बड़ा हादसा हो गया है। ट्रक का जो हल लगाने वाला होता है टूट गया है, उसको देवर ठीक कराने के लिए गए हैं। गाइस, चाय भी पी ली, ट्रैक्टर भी ठीक हो गया, फटाफट लगाते हैं। यहाँ पे रुपाई भी, मम्मी लोग भी जाएंगे घर के लिए। आप बने रहिए ब्लॉग पे। सो गाइस, फाइनली आधा खेल लग गए हैं, बाकी हम लगा लेंगे। अभी मम्मी लोग निकलने लग गए घर के लिए, क्योंकि 5 से ज़्यादा हो गया टाइम।
गाड़ी मिलेगी नहीं मिलेगी कोई भरोसा नहीं है, मिल जाएगी तो टाइम से चले जाएंगे। और मैं इनको पहुंचा के आती हूँ घर तक, उसके बाद मैं भी जाऊँगी खेत में ताकि वहाँ का काम पूरा हो जाए। हमारा रोपाई का काम फाइनली पूरा हो चुका है नीचे सिर में, अब है पुराव में। वहाँ जब बारिश आएगी ना उसी हिसाब से वहाँ रोपाई होगी, क्योंकि वहाँ पानी नहीं आता है ना, तो बारिश आएगी उसी हिसाब से वहाँ रोपाई होगी। और मम्मी लोग भी चले गए, घर पहुँच गए हैं और मैं बना रही हूँ आज मस्त करके कटहल की सब्जी। ये देखिए इतना काट रखा है मैंने ये। और अब हम बनाते हैं, सीमा बनाएगी रोटी, मैं रख देती हूँ कटहल की सब्जी। और आपसे मिलती थोड़ी देर। गुड मॉर्निंग गाइस। कल आपको आगे को मैं दिखा नहीं पाई और आज सुबह हो गई है, नीचे का काम करके आ गए हम ऊपर। तो आपको हमारी कल की वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।